नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज कुमार, सवागत करता हूँ आपके प्यारे यूटूब चैनल, अमके गार्डनिंग पर, दोस्तो इस चैनल पे आप नए हैं, तो निचे दिख रेख सब्सक्राइब बटन को दबा कर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेश करें ताकि आने वाले समय में जो वीडियो अपलोड की जाएंगी उसका नोटिपिकेशन आपको समय पर मिलता रहे और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि इस चैनल पर दिखाई गई वीडियो को वो भी पूरा फाइदा उठाश के इस चैनल के साथ जोड़ सके दोस्तों कमेंट बोक्स में आके कमेंट करें इस वीडियो आपको कैसी लगी अगर कोई कमी रहती है तो आने वाले समय में हम उसको पूरा करके आपके लिए ज़्यादा ज़्यादा जानकार लेकर आएंगे ताकि उसका पूरा फाइदा आप उठासके हैं दोस्तों आज का विश्या है शिमला मिर्ज मेरे किसान भाई या आप कोई घर पे करना चाहते हैं तो इसके नर्शरी तैयार करने का बिल्कुल सही समय है मई का लास्ट सब्ता है इस सब्ता में आप इसके नर्शरी अपने घर पे अपने खेत में जहां पर चाओ रहती हो वहां पे तैयार करें क्योंकि नर्शरी में तयार करने के लिए ज्यादा दूप नहीं चाहिए होती क्योंकि आई टमपरेचर में जल जाती है गरों नहीं कर पाती हैं तो याप तो अपने मकान के बरांदे में या कोई गरीन नेट हो या कोई पेड़ पोदे की चाहों में जहां पर 5-6 गंटे इसको चाहों मिले जहां पर लो टमपरेचर रहे तीस डिगरी के आसपार वहां पर अच्छी तरीके से गरों करेगी और इसकी नर्शरी के तयार करने के लिए जैसे भी आपकी खेत की मिट्टी है मेरे यहां पर बालू मिट्टी है तो मैंने इसमें 60% बालू मिट्टी और 40% गोबर की खात का इस्तेमाल किया है दोस्तों जैसी भी आपकी खेत की मिट्टी हो उसी परकार वह मिट्टी लें और 40% गोबर की खात या वर्मी हो जाएगी जुलाई के पहले सब्ता में इसको आप खेत में या आप घर पे लगाना चाहते हैं तो दोस्तों सिम्ला मिर्च एक बार लगाने के बाद चेहर चेहर से महिने तक आप इसके कर सकते हैं किसान भाई अगर आप इसको जुलाई में लगाते हैं के कड में तो पांच से चैलाक रुपे की आसाने से आप इस चपस ले सकते हैं क्योंकि दिसंबर तक चलेगी जुलाई से लेकर दिसंबर तक तो किसान भाई अगर आप इसको लगाना चाहते हैं तो बिल्कु के लास्ट सब्ता में 30 तारिक तक या जून में 5 तारिक से पहले पहले इसकी नर्शरी तैयार करें ताकि आपको समय पर इसकी प्योद तैयार हो जाए या अपने आस पास कोई नर्शरी वहां से आप ले सकते हैं उमेद करता हूं मेर दोरा दी गई जानकर या आपको सही लग झाल झाल झाल